अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज मेरा जाना हुआ सेक्टर हेड, जहाँ पर मौजूदा अदालतें हुआ करती थी, लेकिन अब वहाँ पर इतने हाल तो नहीं है, लेकिन बाकी भी ऑफिस वगैरह हैं। तो उधर मेरा जाना हुआ माशाल्लाह से उधर व्यू हुआ। उस टाइम शाम का टाइम था, तो राइड वगैरह नहीं थी, लोग वगैरह नहीं थे, तो मैंने भी इसीलिए वीडियो वगैरह बना दी। वैसे तो वहाँ पर वीडियो करना अलाउ नहीं है, तो मैंने वीडियो बनाई। बहुत ही खूबसूरत व्यू था, नज़ारा बहुत ही अच्छा था। सूर्य के गुरूब होने का टाइम भी था, साथ में वो भी कैप्चर में आ गया। ये देखें आप इस टाइम माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत व्यू था। सेक्रेट ज़रूर जाएँ और इनको विज़िट ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। जज़ाकल्लाह।